है रेड ड्रैगन फिश प्रो मैकेनिकल वायरलेस कीबोर्ड, जो कि रेड ड्रैगन के ही रेड स्विचेस के साथ आता है। एंड इसमें हॉट स्वैपेबल का ऑप्शन होने की वजह से इसे दूसरे 3 पिन स्विचेस के साथ रिप्लेस भी कर सकते हो। एंड ये गैट्रॉन जैसे प्रीमियम स्विचेस के साथ कॉम्पेटिबल है या नहीं वो वीडियो में आगे देखते हैं। बाकी इसकी ये रेड ड्रैगन की रेड स्विचेस हैं वो स्मूथनेस में डिसेंट ही है। गैट्रॉन रेड जितनी स्मूथ तो नहीं है, लेकिन इसमें RGB लाइट काफ़ी अच्छी है। पावर की RGB का सपोर्ट है। बाकी इसमें डेडिकेटेड मीडिया कीज नहीं है, तो वो भी सॉफ्टवेयर की हेल्प से आप की इसमें ऐड कर सकते हो। तो इसे मैंने अराउंड 3300 रुपीज़ में परचेज़ किया है विद 1 ईयर वारंटी। तो ये रहा बॉक्स। इसमें आपको मैनुअल, काफ़ी सारे गेमिंग स्टिकर मिलते हैं एंड PVC मटेरियल में 1.5 मीटर टाइप सी केबल है जो कि L शेप में है, तो केबल काफ़ी प्रीमियम है। बाकी ये की कैप पुलर एंड स्विच पुलर भी मिलता है। तो फाइनली ये रहा कीबोर्ड। मैंने ग्रे एंड वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में परचेज़ किया है, तो दिखने में ये अच्छा ही लग रहा है। बाकी बिल्ड क्वालिटी वाइज तो अच्छा है। कीबोर्ड में फ्लेक्स नहीं है, लेकिन ये काफ़ी लाइट वेट है एज़ कम्पेयर टू अदर कीबोर्ड लाइक ऑलमोस्ट 460 ग्राम इसका वेट है। एंड वहीं पे दूसरे कीबोर्ड का वेट 600 प्लस तक चला जाता है। तो इसका रीज़न ये है कि इसमें दूसरे कीबोर्ड की तरह कीज़ के नीचे मेटल प्लेट्स नहीं यूज़ की हैं, इसमें प्लास्टिक की प्लेट्स ही यूज़ की है। तो ये प्लास्टिक प्लेट्स यूज़ करने की वजह से वेट में तो थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी वाइज तो मुझे इतना कुछ डिफरेंस नहीं लगा। तो पर्सनली मुझे लाइट वेट कीबोर्ड ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, पोर्टेबिलिटी के लिए भी अच्छे रहते हैं। बाकी आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो इसमें ये रेड ड्रैगन की रेड स्विचेस जो हैं डिसेंट हैं, बहुत स्मूथ तो नहीं है। लाइक ये जिक्सन रेड 90% स्मूथ है, तो इसे 70% स्मूथ कह सकते हो। बाकी इसमें रैटलिंग साउंड तो बिल्कुल नहीं है। कीज भी अच्छे से स्टेबल है। एंड कीज की साउंड भी काफ़ी अच्छी है। टाइपिंग एंड साउंड टेस्ट। तो ये स्विचेस थोड़ा बहुत स्क्रैची फील होती है, लेकिन की स्टेबल है एंड रैटलिंग साउंड नहीं होने की वजह से ओवरऑल टाइपिंग एक्सपीरियंस अच्छा है। बाकी फिर भी अगर आपको स्विचेस रिप्लेस करने का मन करे तो आप आसानी से कर सकते हो। तो स्विचेस को इस टूल से रिमूव कर सकते हो एंड PCB में 3 पिन का सपोर्ट है। तो आई थिंक ये सिर्फ रेड ड्रैगन की स्विचेस के साथ ही कॉम्पेटेबल है, क्योंकि ये गैट्रॉन के कंपेयर में आप देख सकते हो एक पिन का साइज़ डिफरेंट है एंड ये OTMO स्विचेस में भी पिन का साइज़ डिफरेंट है। तो यहाँ पे गैट्रॉन स्विचेस से मैंने रिप्लेस करके देखा एंड ये वर्क भी कर रही है। तो आपके रिस्क पे इसे ट्राई कर सकते हो। एंड अगर आप कंफ्यूज हो कि ये स्विचेस के ऊपर का डिज़ाइन डिफरेंट है तो की कैप्स फिट होगी या नहीं होगी, इसका आंसर है बिल्कुल फिट होगी। तो इन शॉर्ट 3 पिन वाली सभी स्विचेस लग तो सकती है, लेकिन पिन का साइज़ बड़ा हुआ तो लगाते समय 1-2 स्विचेस का पिन टूट भी सकता है। तो जो भी करना अपने रिस्क पे करना। बाकी इसकी ये RGB लाइट काफ़ी अच्छी है। पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 एंड ZMAX निंजा जैसी सेम ही है एंड इसमें टोटल 21 इफेक्ट्स हैं। इसकी ब्राइटनेस एंड स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हो एंड पर की RGB का भी ऑप्शन है, जिसे फंक्शन प्लस बैकस्पेस की से यूज़ कर सकते हो। एंड इसमें सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी है, जिसे ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, जिसमें RGB इफेक्ट्स के काफ़ी ऑप्शन हैं। एंड हर एक प्रोफाइल में अपने अकॉर्डिंग कीज़ को मैप कर सकते हो या मैक्रो को भी ऐड कर सकते हो। लाइक मैंने लेस यूज़ होने वाली कीज़ में वॉल्यूम कीज़ को ऐड किया है। एंड इसमें प्रिंट स्क्रीन, होम, पेज अप डाउन एंड एरो कीज़ भी है, जिसे फंक्शन की से यूज़ कर सकते हो। पर्सनली मुझे एरो कीज़ की पोजीशन इतनी कंफर्टेबल नहीं लगी, क्योंकि यूजुअली हम राइट हैंड से एरो की यूज़ करते आए हैं। तो ये WASD में एरो कीज़ से यूज टू होने में टाइम लग सकता है। कनेक्शन के लिए इसमें टोटल 3 ऑप्शन है, 2.4 GHz, ब्लूटूथ एंड वायर्ड, जिसे कीबोर्ड की बैक साइड में मैन्युअली स्विच को यूज़ करना पड़ेगा एंड कीबोर्ड को बार बार फ्लिप भी करना पड़ेगा, जो कि इतना कन्वीनियंट नहीं है। एंड ब्लूटूथ कनेक्शन की बात करूँ तो सिर्फ ब्लूटूथ से ही आप टोटल 3 डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हो, QWE की को प्रेस करके। इसमें LED इंडिकेशन भी है, एक कैप्स लॉक के लिए,
एंड एम कनेक्शन मोड इंडिकेशन के लिए। एंड इसकी ये एडजस्टेबल लेग्स की क्वालिटी मुझे वन ऑफ द बेस्ट लगी। रबर एंड प्लास्टिक मटेरियल में है एंड काफ़ी प्रीमियम है। एंड यहाँ पे पाम रेस्ट को अटैच कर सकते हो। एंड बैटरी साइज कहीं पे मेंशन नहीं की है, तो मुझे तो ये 1000 mAh ही लग रही है। तो विदाउट RGB ये 8 to 9 डेज तक आराम से चल जाएगा। गेमिंग टेस्ट, तो इसमें एंटी गोस्टिंग कीज का सपोर्ट है, तो कोई भी की प्रेस मिस नहीं होगी। एंड ये रेड स्विचेस का की प्रेस काफ़ी लाइट होता है एज़ कम्पेयर टू ब्लू स्विचेस, तो आपके हैंड को अच्छे से कंट्रोल करना पड़ेगा कि कहीं एक्सीडेंटली कोई दूसरी की प्रेस ना हो जाए। बाकी ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ कनेक्शन में कोई लेटेंसी नहीं है। एंड वायर्ड मोड में तो ऑब्वियसली नहीं होगी। तो ओवरऑल ये कीबोर्ड मेरे टेस्ट के हिसाब से मुझे तो अच्छा लगा। स्विचेस थोड़ी बहुत स्क्रैची हैं, लेकिन कीज़ अच्छे से स्टेबल हैं। एंड रैटलिंग नॉइस बिल्कुल नहीं होने की वजह से गेमिंग एंड टाइपिंग एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है। बाकी स्विचेस को रिप्लेस करने का ऑप्शन तो है ही, एंड इसमें सॉफ्टवेयर सपोर्ट का भी बेनिफिट मिलता है। बाकी इसकी ये RGB लाइट तो काफ़ी अच्छी है ही। एंड ये एरो की इसकी पोजीशन मुझे इसमें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। तो अगर आपको ये कीबोर्ड अराउंड 3000 या मैक्स 3300 रुपीज़ तक मिले तो इसे ले सकते हो। मुझे तो ओवरऑल कीबोर्ड अच्छा ही लगा। बाकी आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।